प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा वाकया सुनाएंगे, एक ऐसे शख्स की कब्र का जिसकी कब्र पर कुत्ते भौंकते थे। जब लोगों ने उसकी कब्र खोली तो जो देखा उससे सबकी चीखें निकल गईं। आखिर उसने ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिसके चलते इतना दर्दनाक अजाब आया? यह जानने के लिए हमारे साथ अंत तक जरूर रहिएगा, क्योंकि यह वाकया हम सबके लिए एक बड़ा सबक है। पाकिस्तान के एक छोटे से गांव में एक नौजवान लड़का जिसका नाम अब्दुल रहमान था, गांव से बाहर एक फैक्ट्री में काम करता था। उसे रोजाना गांव से कुछ कदम दूर पैदल ही फैक्ट्री जाना पड़ता था। वह किसी गाड़ी या सवारी का सहारा नहीं लेता था। उसका कहना था कि पैदल चलने से उसका वर्कआउट हो जाता है और वह खुद को फिट महसूस करता है। उसका रास्ता गांव के खेतों और हरियाली से होकर गुजरता था, जिससे वह ताजा महसूस करता था। रास्ते में एक कब्रिस्तान पड़ता था। अब्दुल रहमान वहां से गुजरते हुए कब्र वालों को सलाम करता और उनके लिए दुआ मांगता। लेकिन पिछले 3 दिन से उसके सामने एक अजीब वाकया हो रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर माजरा क्या है। वह सोचता, मुझे यहाँ से गुजरते हुए 10 साल हो गए, लेकिन पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। दरअसल पिछले कुछ दिनों से जब भी वह कब्रिस्तान के पास से गुजरता, उसे अंदर से कुत्तों के भौंकने की तेज आवाज सुनाई देती। वह परेशान था कि कब्रिस्तान में कुत्ते कहां से आए और इतना जोर जोर से क्यों भौंक रहे हैं। कब्रिस्तान को तो खामोशी का शहर कहा जाता है, फिर यह कुत्ते इतना शोर क्यों मचा रहे हैं? उसकी परेशानी बढ़ती जा रही थी। 3 दिन बाद अब्दुल रहमान ने फैसला किया कि वह कब्रिस्तान में जाकर देखेगा कि आखिर कुत्ते कहां भौंक रहे हैं और माजरा क्या है। अगले दिन जब वह कब्रिस्तान से गुजर रहा था, कुत्तों की भौंकने की आवाज फिर सुनाई दी। कब्रिस्तान में दाखिल होते ही उसने देखा कि 4 दिन पहले दफनाए गए एक शख्स जिसका नाम यूसुफ था, उसकी कब्र पर कुत्तों का झुंड अजीब अजीब आवाजें निकाल रहा था। अब्दुल रहमान परेशान हो गया और सोचने लगा, अभी 4 दिन पहले ही तो यह कब्र तैयार हुई थी, फिर ऐसा क्या हुआ कि कुत्ते यहाँ भौंक रहे हैं? उसने फैसला किया कि वह शाम को गांव की पंचायत में यह बात बताएगा। काम से फारिग होकर उसने गांव वालों को सारा हाल सुनाया। पंचायत में बड़े उल्मा और अहले इल्म ने सलाह दी कि यूसुफ की कब्र खोली जाए और देखा जाए कि आखिर माजरा क्या है। पहले गांव वालों ने यूसुफ के घर वालों से इजाजत मांगी। घर पहुंचकर सारा हाल बताया तो यूसुफ के भाई ने कहा, अगर आप जानना चाहते हैं कि अंदर क्या है तो हमें कोई ऐतराज नहीं, आप कब्र खोल सकते हैं, लेकिन हम वहां नहीं जाएंगे। यह बात गांव वालों को अजीब लगी कि भाई अपने भाई की कब्र खुलते वक्त वहां मौजूद क्यों नहीं होना चाहता, लेकिन उन्होंने इस पर ज्यादा गौर न करके कब्र खोलने का फैसला किया। शाम को बड़ी तादाद में लोग कब्रिस्तान, लेकिन सवाल यह था कि आखिर यूसुफ का कौन सा गुनाह था जिसकी वजह से इतना दर्दनाक अजाब नाजिल हुआ। गांव वाले दोबारा इकट्ठा हुए और यूसुफ के घर पहुंचे। उन्होंने उसके भाई से पूछा, तुम्हारे भाई ने ऐसा क्या किया था कि उसे कब्र में इतना सख्त अजाब मिला? यूसुफ का भाई बोला, मैं जानता था कि ऐसा ही कुछ होगा, इसलिए मैं कब्रिस्तान नहीं गया। मेरा भाई शरीफ आदमी नहीं था, वह शराबी था, सारा दिन नशे में डूबा रहता था। न उसे घर की परवाह थी न घर वालों की, उसका मकसद सिर्फ अय्याशी था। शराब पीकर वह अपने रिश्तों को भूल जाता था। वह अपनी माँ को गालियां देता, गाली गलौज और लड़ाई झगड़ा करता। जब शराब के लिए पैसे नहीं मिलते तो वह बदतर काम करता था, जिन्हें मैं बयान नहीं कर सकता। यही गुनाह थे जिनकी वजह से उसे यह अजाब मिला। प्यारे दोस्तों, इस वाकये से साफ है कि शराब और नशा कितनी बड़ी लानत है। इस्लाम ने मुसलमानों को इससे दूर रहने का हुक्म दिया है। शराब पीना या पिलाना हराम है। जो अल्लाह ने हराम ठहराया उससे दूर रहना चाहिए, वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होता है। आखिर में